अस्सलाम वालेकुम, मैं नाइला आप लोगों से मुखातिब हूँ। माशाल्लाह खूबसूरत पट्टी चेक कर लें, कितनी खूबसूरत क्वालिटी है इसकी। नो वर्जिन ब्रीड है, 11 हफ्ते एज है। 7,000 का फ्लाग सेल के लिए अवेलेबल है और लोकेशन इसकी कराची है। बहुत से कस्टमर कराची के पूछ रहे थे लेयर का, तो उनके लिए ये फ्लाग अवेलेबल है। कम से कम 500 पीस आपको उठाना होगा। वैक्सीनेटेड एक्टिव फ्लाग है, वह फार्म विज़िट करके तसल्ली करके आप उठा सकते हैं। अगर आप लेयर का काम स्टार्ट करना चाहते हैं तो कम से कम 500 पीस से स्टार्ट लें, उसी में आपको फ़ायदे और नुकसान का पता चलेगा। और जैसे फार्म ये बनाए हुए हैं, इनको चेक करें ज़रा कितनी सफाई है। फीड के बर्तन, पानी के बर्तनों को खुश रखें, साफ़ रखें। जितनी केयर आप अपनी मुर्गी की करेंगे वो उतनी अच्छी आपको प्रोडक्शन देगी। माहौल अच्छा रखें, फार्म हवादार साफ़ सुथरे होने चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम हज़रात।